तो मैंने आज सोचा सुबह सुबह उठते ही गार्डन का चक्कर लगा लेते, तो मैं गार्डन जाता हूँ। मेरे गार्डन जाने के बाद मैं एक भिंडी का झाड़ को भिंडी तोड़ लेता हूँ। भिंडी तोड़ने के बाद मुझे लगता है कि पालक आपको दिखानी चाहिए, पालक को भी काट लेनी चाहिए। उसके बाद मैंने कोतमीर को पानी डाला, पानी डालने के बाद मैंने भिंडी धो लिया। अब उसके बाद मैं चावल धो के मैं अपना काम करने वाला पकाने वाला हूँ, क्योंकि मम्मी तो है नहीं यार, मम्मी बाहर गई है काम से, तो इसलिए मुझे ही आज पकाना पड़ेगा। पकाते पकाते मैंने मेरा हाथ जला लिया था। हमारी भिंडी बन चुकी है, अब हम इसे टेस्ट करने वाले हैं। यार कितनी अच्छी लग रही है यार, मुझे बहुत पसंद आई यार। आपको भी पसंद आएगी, प्लीज़ मुझे सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल।